नमस्ते, मैं डॉक्टर कंचन गुप्ता आज आपको संस्कृत में बटुक भैरव जी के कवच का पाठ करके सुनाऊंगी। शिव हर रूप में अपने साधकों भक्तों की रक्षा करें, हमारे जीवन में सुख, भोग, शांति, समृद्धि और संतोष का दान प्रदान करें। ये सुंदर कवच सुंदर शब्दों को सम्मिलित करके लिखा गया है। आप इसे सुने। दिग्वासरां कमलपत्र विशाल नेत्रम भस्मांगरागम भयम प्रभुमादिदेवम ध्यायामि तं बटुकनाथ महर्निशम में सर्वार्थ सिद्धि मतुलाम कृपयातिशान्तम। कवच पाठ शिरो में भैरवा पातु भालम पुरनिषूदना दिशो पातु त्रिनेत्री में शवनम नीलकंठम दिग्वासा में पातु कंठम नासिका भग कन्यभाक औष्टो त्रिपुरधाति में जिह्वा पातु कपालधृका दंतान पातु क्रतुध्वंसी चिबुकम भूतवासका कपाली पातु में ग्रीवा स्कंधो पातु गजांतकः भुजो में पातु कौमारो हृद्यम क्षेत्रः पालका अभीरुर्मे स्तनौ पातु वक्षः पातु महेश्वरा कुक्षो में पातु संहर्ता नाभिं में षट्मुखप्रिया भूतनाथं कटिं पातु गुह्यं पातु जटाधरा उरु पातु वृषारूढ़ो जानुनी भूतभावना शमशानवासी में पातु पातु सर्वांगम ईश्वरः। ये बटुक भैरव का कवच आप सुने और पढ़ें तो आप इस संसार में सुरक्षित हो जाते हैं। आशा करती हूँ कि आपको मेरी सभी प्रस्तुतियाँ रसमय प्रतीत होती होंगी। इन्हें सुनने के लिए आप सबका धन्यवाद।